सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो जैसे देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर अतुल टेक। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना, क्योंकि हमारे चैनल पर टैक्स है, रिव्यूज है और इन सबसे रिलेटेड ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती हैं। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज के वीडियो वो हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आज के चैनल आज के वीडियो पर हम करने वाले हैं एक अनबॉक्सिंग रिव्यू, जिससे कि आप मेरी वॉइस सुन रहे हैं। इस वीडियो में वॉइस में बहुत ही कंप्रोमाइज़ हुआ है, क्योंकि मैंने बोया भाई M1 परचेज़ किया है। तो आप सभी को भी एक गिफ्ट है, तो वीडियो में बने रहे एंड तक। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो। और देख सकते हैं मेरा ये बोया का भाई माइक मैंने परचेज़ किया है, तो इसी की आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहे एंड तक, अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं दोनों का। तो इसकी जो वॉइस क्वालिटी है वो काफ़ी हद तक बेहतर है। जो मेरी पहली वाली जो वीडियो डली हुई है उसमें मेरी वॉइस क्वालिटी देखना, और जो अब वीडियो डली हुई है, जो ये वाली वीडियो अपलोड होगी, इसकी वॉइस क्वालिटी देखना। तो बहुत ही कंप्रोमाइज़ करा मैंने वॉइस क्वालिटी में। तो इसलिए मैंने दो माइक परचेज़ किए हैं और एक आपके लिए और एक अपने लिए। इसमें क्या आपको इस एक माइक का मतलब गिव अवे होगा, और गिव अवे किस तरीके से होगा वो सुन लो। वहाँ पे मेरी ये जो पोस्ट डली हुई है, इंस्टाग्राम पे पोस्ट डली हुई है ये वाली मेरी, तो वहाँ पे जाके मुझे फॉलो करो। जो ये पोस्ट डली हुई है इसमें कमेंट करो, रैंडमली कमेंट में से चॉइस करके उसमें से विनर चुना जाएगा, एक विनर चुना जाएगा उसमें से। तो जिसका भी जेन्युइन कमेंट होगा उसका एक मतलब रैंडमली वो आ जाएगा, और जो मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो करके रहेगा उसे ही ये गिव अवे मिलेगा। किसी वजह से अगर जो रैंडमली में उसका कमेंट आ जाता है और उसने हमें फॉलो नहीं कर रखा, तो उसको गिव अवे से हटा दिया जाएगा। इसलिए फॉलो करना ज़रूरी है। फॉलो करो, मेरे इंस्टाग्राम पे जाओ और वहाँ पे फॉलो करके जो लिंक पोस्ट डली है उसमें कमेंट करो, कोई जेन्युइन कमेंट करो। इसी तरीके से चलो बढ़ते हैं वीडियो में आगे और वो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सारा कुछ डिटेल में बताते हैं क्या क्या इसमें गैजेट हैं और किसकी क्वालिटी कैसी है, क्या क्या इसमें मतलब सारे कुछ गैजेट हैं। तो चलो बताते हैं। और गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर करना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेने से कि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और जैसे ही हम अगली वीडियो में कोई अनबॉक्सिंग या कोई रिव्यू करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और ऐसी हमारे चैनल पर गिव अवे से रिलेटेड ऐसी वीडियो आने वाली हैं, आती रहती हैं। तो अगले भी जो वीडियो होगी वो गिव अवे से रिलेटेड होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना। चलो चलते हैं अपने, करते हैं अनबॉक्सिंग और बताते हैं आपको सारा कुछ डिटेल बाय डिटेल। सो हेलो गाइस, आ चुके हैं मोबाइल की मतलब अपने अनबॉक्सिंग की तरफ। तो देख सकते हैं ऐसा कुछ इसका बॉक्स होता है। तो इसमें आपको सारा कुछ डिटेल में बताएंगे। देख सकते हैं कुछ इसी के बारे में कुछ ये दिए हुए हैं, तो आप इन्हें पढ़ सकते हैं। देख सकते हैं इसका मॉडल बोया भाई M1। तो चलो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में और उसमें कैमरे में आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो चलो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो सबसे पहले आपको इसमें ये मिल जाता है कुछ नॉइज़ कैंसिलिंग, और अंदर इसका ये और ये पे कुछ पेपर वर्क्स। तो इन्हें रखते हैं सबको साइड में, और जो काम की चीज़ है वो अपने लेकर आते हैं। तो देखते हैं इसमें माइक है ये, और इसकी जो लेंथ है मैं इसे एक बार यूज़ कर सकूँ। इसकी जो लेंथ है बहुत ही मतलब बहुत बड़ी लेंथ है, कम से कम 20 मीटर की लेंथ है इसकी। तो इसमें एक गैजेट और था, ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास है। आप इसे किसी बड़े प्रोडक्ट में लगाना चाहते हैं तो ये 3.5 mm जैक के साथ लगा सकते हैं इस तरीके से ये, तो किसी बड़े प्रोजेक्ट में ये लग जाएगा। और चलो इसको भी रखते हैं साइड में, और आते जाते हैं। एक इसका हमें मिलता है इसके साथ ये क्लिप अपनी पॉकेट पे लगाने के लिए। तो यहाँ पे एक क्लिप को अटैच कर देते हैं, और यह नॉइस के लिए, जो कि आपकी नॉइस न जाए। तो यही था कुछ। और इसमें एक गैजेट और आया था जो कि मैंने ये इसमें लगा दिया है। ये देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एक आया था ये सेल। तो यही था बस इसमें कुछ। और इसकी जो पहला हमने इंट्रो जो दिया था, वो जो वॉइस थी वो इसी से रिकॉर्ड हुई थी, और अब जो वॉइस है, और इसके साथ हमारा एक ये बिल था। यहाँ पर ये देख सकते हैं मेरा ये फ्लिपकार्ट से मैंने ऑनलाइन मंगाया था। टोटल अमाउंट 899 रुपये। तो ऐसा ही कुछ मेरा ये आया हुआ था। नहीं, फ्लिपकार्ट से नहीं, अमेज़ोन से मंगाया था ये, मैंने अमेज़ोन से मंगाया था। तो यही था कुछ। और चलो ये इस आपने इसकी वॉइस क्वालिटी तो देख ही लिया। और जो इसका जो ये बैग है ये भी काफ़ी सेफ्टी के साथ आया है। तो मैंने ये दो माइक परचेज़ किए थे, और एक ये है और एक आपको मैं देने वाला हूँ गिव अवे में। तो गिव अवे का रूल ये है कि आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाइए, वहाँ पे फॉलो कीजिए, और जो भी विनर होगा रैंडमली देखा जाएगा,
और मेरा इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है ऑफिशियल अतुल 93, या मेरे मतलब डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहाँ से डायरेक्ट मेरे इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं। तो चलो करते हैं वीडियो का एंड। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कि वीडियो हमारी अगली वीडियो मिल सके। ऐसे हम कोई नई वीडियो अपलोड करते हैं तो अगली वीडियो में हमारी अनबॉक्सिंग से और गिव अवे से रिलेटेड आने वाली है। तो वीडियो को मतलब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, और जो गिव अवे के रूल हैं उन्हें ज़रूर करना फॉलो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो चलते हैं, मिलते हैं अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।